हेलो एवरीवन। मैं अमन गिरी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल कम्पीट एंड क्रैक पे स्वागत करता हूं। अगर आप यूपीपीसीएल एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के अभ्यर्थी हैं और आपका स्किल टेस्ट के लिए चयन हुआ है तो मेरा आपसे निवेदन रहेगा कि आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे 126 बच्चे हैं और ये सभी बच्चे स्किल टेस्ट के लिए सिलेक्टेड हैं, तो आप लोग यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। इसका मैं लिंक जो है ये कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो आप लोग वहाँ से इससे जुड़ सकते हैं। आपको बहुत ही फ्यूचर में फ़ायदा होगा इससे, ठीक है। और आपको कोई भी इशू होगा तो आप वहाँ पे डायरेक्ट कर सकते हैं, बच्चे स्वयं आपकी वहाँ पे सहायता करेंगे, ठीक है। आज के इस वीडियो में देखेंगे कि आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी आ रही है, और अगर आप बहुत ज़्यादा बैक स्पेस यूज़ कर रहे हैं तो कैसे उसे कम किया जाए और क्या आपका सेफ स्पीड रहेगा, और इसके साथ ही साथ आपका जब एडमिट कार्ड है ये कब तक आने के चांसेज हैं। जी हाँ, हम यहाँ एडमिट कार्ड की बात करेंगे, न कि एग्ज़ाम डेट की, क्योंकि मैंने इससे पहले भी आपको बताया था कि इसका एग्ज़ाम डेट के बारे में इस समय कोई भी सही से बता नहीं सकता। और कई सारे यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने फरवरी में बताया था कि फरवरी में आपका इसका स्किल टेस्ट हो जाएगा, तब भी मैंने कहा था कि ज़रूरी नहीं है। इस समय यूपीपीसीएल अपनी जो कार्यशैली है उसमें बहुत स्लो हो गई है, और उसका लगातार कई सारे हम देख रहे हैं कि रिजल्ट या फिजिकल टेस्ट में देरी हो रही है, ठीक है। तो अब जो यूपीपीसीएल एजुकेशन सिस्टम का अगर टाइपिंग की बात करें तो एक्सपेक्टेड ही मैं बात करूँगा, मार्च ही है कि मार्च में ही आपका एक्सपेक्टेड है कि आपकी टाइपिंग हो। कब तक होगी सच कह रहा हूँ मेरे दोस्त, कोई नहीं जानता, मैं भी नहीं जानता। जैसे इसकी इन्फॉर्मेशन मुझे मिलेगी मैं सबसे पहले आपको दूंगा। मेरे चैनल के द्वारा आपको ऑथेंटिक न्यूज़ ही जाती है, और इस समय भी मैं ऑथेंटिक न्यूज़ ही दे रहा हूँ कि आपका जो स्किल टेस्ट है ये इसकी डेट के बारे में किसी जानकारी नहीं है। हाँ, एडमिट कार्ड के बारे में अगर मैं कहूँ तो जब भी आपका स्किल टेस्ट होने वाला होगा उसके एग्जैक्ट 10 दिन पहले इसके एडमिट कार्ड आपके आ जाएंगे। आपको कम से कम 10 दिन का समय जरूर मिलेगा। आप में से काफ़ी बच्चे परेशान हैं कि ऐसा ना हो कि आज आपका एडमिट कार्ड आए और 2 दिन बाद स्किल टेस्ट हो, तो ऐसा नहीं होगा। मैंने कई सारी वैकेंसीज का यूपीपीसीएल का आपका दिखा है हिस्ट्री, चेक किया मैंने गूगल पे, तो लगभग 10 दिन पहले वे लोग जो है अपने एडमिट कार्ड स्किल टेस्ट का रिलीज कर देते हैं, ठीक है। तो आपको 10 दिन का समय यहाँ मिलने वाला है, ये आप मान के चलिए, और आप उस समय भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं अगर आपकी इस समय स्पीड बनी हुई है तो। आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपकी करंट स्पीड कितनी आ रही है। आप हिंदी और इंग्लिश दोनों का अलग अलग बताइएगा, ठीक है, जिससे एक अनुमान लग सके कि कितने बच्चों की आपकी जो टाइपिंग है वो बन चुकी है, ठीक है। अब बात करते हैं हम अगर बहुत ज़्यादा बैक स्पेस हो रहा है तो उसे कैसे कम किया जाए, ठीक है। तो इसके एक इलाज की अगर बात किया जाए तो कई सारे लोग कई सारी बातें बताएंगे, लेकिन मैंने जो काम किया जो कि मुझे फ़ायदा भी दिया उसके मैं बात करूं तो मैं बैक स्पेस को जो है लॉक कर देता था। जी हाँ, मैं इंडिया टाइपिंग से आपका अपनी टाइपिंग कर रहा था, और मैं जो है बैक स्पेस को लॉक करके बैक स्पेस यूज़ करने के जो आपका है वो कम किया हूँ। एक्चुअली होता ये है कि जब मैं बैक स्पेस लॉक करता हूँ तो मुझे अपनी गलतियाँ मालूम हो जाती हैं कि मैं गलतियाँ कहाँ पे कर रहा हूँ, किस प्रकार की गलतियाँ मुझसे हो रही हैं। उसके बाद से जब मैं बैक स्पेस ऑन करता हूँ तब मुझे वो गलतियाँ जो हैं उनमें कमी हो जाती है, इससे मैं बैक स्पेस कम यूज़ करता हूँ। तो आप इसको एक प्रयास के तौर पे कर सकते हैं, और आपको डेफिनेटली इससे फ़ायदा होगा अगर आप इसका सही यूज़ करेंगे तो। अगर आप बैक स्पेस लॉक करके लगभग 10-11 पैसेज कर लेते हैं, फिर बैक स्पेस ओपन कीजिएगा, आप डेफिनेटली पाएंगे कि आपके बैक स्पेस जो यूज़ करने की जो आपका मात्रा थी, जो क्वांटिटी थी, वो कम हो गई है। दूसरा है आप एक ही पैसेज को बार बार करें। मैं इसको प्रेफर नहीं करूँगा, एक ही पैसेज को बार बार करना उतना सही नहीं है, ठीक है। अब बात की जाए कि क्या आपकी सेफ स्पीड हो सकती है, तो सेफ स्पीड आप जानते ही हैं हिंदी और इंग्लिश की। हिंदी में आपकी 30 की मांगी गई है और इंग्लिश में आपकी 35 WPM की मांगी गई है। तो हिंदी अगर आप 30 बना लेते हैं तो ये आप मान के चलिए कि बार बार आपका 30 नहीं आएगा, कई बार 26 आएंगे या फिर 25 आएगा, ठीक है। तो डेफिनेटली आप कम से कम 5 का गैप लेकर चलिए, और सबसे अच्छा रहेगा कि आप इसको 40 कर लीजिए, 10 का गैप ले लीजिए, आप बिल्कुल सेफ जोन में होंगे। इसी प्रकार आप इंग्लिश में भी 40 से 45 का कर लेंगे तब आप सेफ जोन में होंगे, ठीक है। आप जो भी इस समय ट्विटर यूज करते हैं, ठीक है, उसमें आपका बैक स्पेस सॉरी उसमें आपका स्पेस जो है वाला बटन काउंट नहीं होता है, और शायद ईपीपीसीएल में ओ बटन भी काउंट हो, तो ये तब की बात है। आप इस समय वर्स्ट कंडीशन की तैयारी कर करिए कि अगर यही चीज़ें वहाँ पे भी काउंट होती हैं तो आपकी तैयारी पूरी रहे, क्योंकि यहाँ पे रिस्क लेने का कोई मतलब नहीं है, और कट ऑफ जो है आपकी यहाँ पे कम ही रहेगा। अगर बच्चे टाइपिंग निकाल लेते हैं
तो आप समझ लीजिए कि आपका सिलेक्शन 80% श्योर है कि आप सिलेक्शन ले लेंगे। ठीक है, तो यही सब बातें थी और मेरा मेन मोटिव था कि आप लोग इस टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे और चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को पसंद आया होगा, अगर आपने यहाँ तक देखा है तो पसंद आया ही होगा, तो वीडियो को लाइक कर लेंगे और दोस्तों को शेयर कीजिएगा और जितने भी ज़्यादा दोस्त हों इस टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िएगा। इससे आपको डेफिनेटली फ्यूचर में बहुत ही फायदा होगा और वर्तमान में भी फायदा होगा अगर आप टेक्निक सीख रहे हैं और सारी न्यूज़ आपको यहाँ पे दे दी जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।